हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आप सब देख रहे हैं पबजी मेड ब्लैक पर 2। आज हम आपको बताएंगे एक मिशन के बारे में। जो मिशन है वीक 2 में काफ़ी बंदों को पता नहीं है कि ये मिशन होता कैसे है। तो आप ये फर्स्ट देख रहे हैं, किल 20 एनिमी इन पोचेंकी विद एसिड राइफल। तो इसमें आपको करना ये है, जस्ट पोचेंकी में आपको उतरना है और आपको हम दिखाते हैं कि आप इसमें से एक एकेएम से मारना है और स्केरल से मार सकते हो और M16 A4 से मार सकते हो और M4 से मारना है आपको। बस ये जो 4 गन है, आप इनमें से किसी भी गन से आप मार सकते हो। जिस भी गन से आप मारोगे इन 4 में गन में से, तो आपका ये मिशन हो जाएगा। हम आपको करके भी दिखाएंगे, तो बस वेट करें, हम गेम स्टार्ट करते हैं और आपको करके दिखा दें। आप सब देख रहे हैं कि मेरे इसमें किल हैं। आपको दिखा दो, मेरे किल हैं 14। तो हम एक या दो और किल करके आपको दिखाते हैं कि ये काम करता है या नहीं, और ये काम करेगा। आपको मैं दिखा देता हूँ, वेट। हमें सिर्फ पोचेंकी में लैंड करना है। तो लैंड करते ही बस M4 या स्केरल AKM इनमें से एक गन बस हमें चाहिए, ताकि हम एक एनिमी किल कर सकें। बस जस्ट 1 किल कर लें तो काफ़ी बहुत है। नहीं करते यहाँ पर। और मेरा गेम भी बहुत काफ़ी लैग कर रहा है गेम। गन मिल जाओ यार। चलो AKM तो मिल गया। जस्ट एक बंदा हमने किल कर लिया है, तो देखते हैं एक दो और भी कर लें तो सही। ट्राई करने में कुछ नहीं ज़्यादा है। 2 एनिमी हमने किल कर लिए हैं। हमने 2 एनिमी किल किए हैं, तो चलो देखते हैं कि हमारा मिशन हुआ है या नहीं। ये आप सब ये देख सकते हैं कि ये फर्स्ट में आपको दिखा रहा है कि किल 20 एनिमी इन पोचेंकी विद एसॉल्ट राइफल। ये मेरा कंप्लीट हो गया। पहले मेरे 17 किल थे, अब देखें 20। मैंने अभी 3 किल किए, तो ये देखो 20 हो गए। तो उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें। ओके, तो मिलते हैं अगली वीडियो।